हेलो मॉमीज, वेलकम टू आवर चैनल। आप हमारे चैनल की नई वीडियोस की जानकारी के लिए हमें सब्सक्राइब करिए और नोटिफिकेशंस के लिए बेल बटन पर ज़रूर क्लिक करिए। आज हम बात करने वाले हैं 7 इफेक्टिव होम रेमेडीज जिससे कि बच्चों में होने वाली सर्दी खांसी को रोका जा सकता है। सबसे पहले हम बात करते हैं 6 महीने से छोटे बच्चों की। नंबर 1, दूध और हींग के घोल को बेबी के सोल तलवों पे लगाना। इसके लिए हम 4 चम्मच दूध में 1 पिंच हींग को बॉईल करेंगे। इसे हमें 2 मिनट तक बॉईल करना है और आप देखेंगे इसका कलर थोड़ा येलोइश हो जाएगा। जब यह अच्छे से उबल जाए तो इसके बाद हमें इसे एक बाउल में निकालना है और जब यह हल्का गर्म हो तब इसे बेबी के सोल पे लगाना है और फिर उसके बाद बेबी को सॉक्स पहनाने हैं। फॉर बेटर रिजल्ट्स, जब बच्चा सोने वाला हो तो उसके 30 मिनट पहले आप इसे लगाइए। नंबर 2, ड्राई जिंजर पाउडर या सोट पाउडर। सोट पाउडर मार्केट में इजीली अवेलेबल होता है। आप बेबी के सोल पे इसे लगाइए और उसके बाद इसे आप सॉक्स पहनाइए। आप चाहें तो बेबी के पैरों के नाखूनों पे भी लगा सकते हैं, इससे बेबी को राहत जल्दी मिलेगी। नंबर 3, मस्टर्ड ऑयल और अजवाइन। अजवाइन जिसे हम कैरम सीड्स भी बोलते हैं। इसके लिए हमें 2 चम्मच मस्टर्ड ऑयल को एक छोटे चम्मच अजवाइन के साथ बॉईल करना है। इसे हमें तब तक बॉईल करना है जब तक अजवाइन डार्क ब्राउन ना हो जाए। जब यह उबल जाए उसके बाद हम इसका ऑयल अलग कर लेंगे और इस ऑयल को आप चाहें तो एक बॉटल में स्टोर कर सकते हैं और जब भी बेबी को लगाना हो आप इसे हल्का गर्म करके बेबी को लगा सकते हैं। इसे बेबी के चेस्ट और सोल पे लगाना है। नंबर 4, बेबी के सोल पे विक्स लगाना। आप चाहें तो बेबी के सोल पे विक्स लगा सकते हैं और उसके बाद उसे सॉक्स पहना सकते हैं। अगर आपका बच्चा 2 साल से कम उम्र का है तो आप विक्स को चेस्ट पे मत लगाइए, इसे आप केवल सोल पे ही लगाइए। नंबर 5, नर्सिंग मॉम्स जो कि बच्चों को ब्रेस्ट फीड कराती हैं उन्हें अपनी डाइट में हल्दी और अजवाइन ज़रूर इंक्लूड करना चाहिए। इससे बेबी को डेफिनेटली रिलीफ मिलेगा। अब बात करते हैं 6 महीने से बड़े बच्चों की। अजवाइन वाटर। आप बेबी को अजवाइन वाटर दे सकते हैं। इसके लिए आप ½ कप वाटर में एक छोटा चम्मच अजवाइन को बॉईल करेंगे। इसे हमें 3 मिनट तक बॉईल करना है और जब यह अच्छे से बॉईल हो जाए तो आप इसका पानी स्ट्रेनर की हेल्प से निकाल लेंगे और इसे थोड़ा ठंडा होने पे आप बच्चे को 1 या 2 स्पून दे सकते हैं। यह कॉलिक या गैस की प्रॉब्लम, इंडाइजेशन, इन सब में भी रिलीफ देता है। नंबर 7, होममेड घूटी। घूटी जिसमें अजवाइन, केसर, छुहारा, कसूरी और जायफल होता है, इसे आप बेबी को दे सकते हैं। डेफिनेटली बेबी को रिलीफ मिलेगा। घूटी बनाने की लिंक आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं। अगर आपके पास कोई क्वेश्चन है तो आप प्लीज हमें कमेंट करिए और हमारे वीडियोस को शेयर, लाइक करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। थैंक यू सो मच।